आज की ताजा खबर पाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आपको जानकर आश्चर्य होगा कि सदियों से टिटोरी नाम का एक ऐसा पक्षी है जो किसानों को यह बताता आ रहा है कि इस बार मानसून कैसा रहेगा। वह आधुनिक युग में किसानों को जानकारी उपलब्ध कराता है कि इस बार बारिश कैसी रहने की संभावना है। इसके आधार पर ही किसान खेती की तैयारी में जुट जाता है। टिटोरी खेतों में अपने अंडों के माध्यम से बारिश की सटीक भविष्यवाणी करती है। इसके अंडों की संख्या और उनकी स्थिति से पता लगाया जा सकता है कि बारिश कितने माह और किस तरह होगी। लोगों का कहना है कि यदि टिटोरी ने ऊंचे स्थान पर अंडे दिए हैं तो बारिश तेज होती है। यदि टिटोरी निचले स्थान पर अंडे देती है तो उस साल कम बारिश होने की संभावना रहती है।